भाइयों, आज सुबह से मैं जूता लेके एक कवि को ढूंढ रहा हूँ। बताइए, जो है गाना गा रहा है कि हम उनसे मोहब्बत करके दिन रात सनम रोते हैं। बताओ भोसड़ी के। आदमी मोहब्बत करता है तो चौबीसों घंटे परम आनंद में रहता है, उसके चेहरे पर एक अजीब सी मुस्कान बनी रहती, लेकिन ये भोसड़ी को रो रहे हैं। वो आगे कह रहे हैं कि मेरी नींद गई, मेरा चैन गया और चैन से वो सोते हैं। भोसड़ी के, हमको पता है इनकी नींद और चैन काहे लिए चली गई है, क्योंकि जो इनको जो है हूत चाहिए, ये हूत का प्यासा है साला। अभी इसको एक बार ठुकम ठुकैया करने को मिल जाए, बिल्कुल प्रसन्न हो जाएगा, खिलखिला जाएगा। अरे भोसड़ी वालों, तुम लोगों ने जो है प्रेम को जो है हवस का खेल बना के रखा। भोसड़ी वाले, आज मिलो तो सही, तुमको बताते हैं।